अब इसे देखो, ये रेलगाड़ी नहीं है, ये है पीली स्कूल बस। पर ये बहुत गंदी है, लगता है इसकी धुलाई करनी पड़ेगी। घबराओ नहीं स्कूल बस, हमने तुम्हें ढक दिया है। सबसे पहले गैस, ग्लुक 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 ग्लुक, और अब होगी धुलाई। अरे वाह, क्या मजेदार धुलाई हुई है। चलो इसे फिर से देखते हैं। अब हमारी बस ट्रैक पर जाने के लिए तैयार है। मुझे लगता है रेस होनी चाहिए। चलो एक और वाहन ढूंढते हैं, और मुझे पता है वो कहाँ है, इस नीले दरवाजे के पीछे। क्या आपने देखा, ये है काली और सफेद पुलिस कार। ये स्कूल बस के साथ रेस के लिए बिल्कुल सही है। ये है स्कूल बस की फिनिश लाइन, और पुलिस कार की फिनिश लाइन होगी यहाँ पर। इस बार हम रेस नीचे से नहीं लगाएंगे, हम गाड़ियों को सबसे ऊपर लेकर जाएंगे। क्या आप तैयार हो? चलो जाओ। लगता है पुलिस कार ने पहले से ही बढ़त ले ली है, पर लगता है कि इसे हमारी मदद की जरूरत है। अरे ये पुल पर फंस गई। जाओ जाओ जाओ, सिर्फ एक रुकावट बाकी है। ओह ये बहुत नजदीक था, पर स्कूल बस ने रेस जीत ली।